आराम से सो रही होती है, तभी चूहा ड्रिल मशीन से छत में छेद करके रस्सी उसके घर में डाल देता है और पंखे से लटकी रस्सी बिल्ली के गले में फंस जाती है और रस्सी का एक छोर उसके हाथ में आ जाता है और जब उसे पता चलता है तो वो रस्सी को खींचती है और बिल्ली बहुत डर जाती है। तभी एक चूहा बंदूक लेकर आता है और अपनी पूंछ में रस्सी बांधकर बिल्ली के घर में उतर जाता है और बंदूक बिल्ली के हाथ में पकड़ा देता है और बंदूक में बंधी रस्सी खींच लेता है। बंदूक फायर हो जाती है और बिल्ली घबरा जाती है। ये सब देखकर चूहा हंसने लगता है और दोनों चूहा बहुत खुश हो जाते हैं। अगर आप इंडिया से हो तो लाइक करें और पाकिस्तान से हो तो कमेंट करें। देखते हैं किस देश से ज्यादा वोट आते हैं।